असलाम वालेकुम फ्रेंड्स आज मैं आपको नो पावर इन डेल एल को कैसे फिक्स करते हैं इसका तरीका बताऊंगा ये हमारे पास एक डेल की एल है जिसके अंदर पावर नहीं आ रही अब हम इसको खो रहे हैं ये अब इसकी पावर स्ट्रिप जो है वो उतारेंगे इसके बाद इसके जो बैक लाइट के जैक हैं उनको हम उतारेंगे इसके अंदर बैक लाइट के दो जैक लगे हुए हैं वीडियो को देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई अपडेट्स मिल सके ये अब हम इसका जो कवर है पावर कार्ड वाला वो उतारे हैं। ये अब हम इसकी जो वीजीए का कनेक्टर है इसको उतारेंगे ये देखें ये इसका पावर कार्ड है और वीडियो कार्ड है अब हम इसके पावर कार्ड को खोलेंगे और चेक करेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ पे है ये कार्ड को हम साफ कर रहे हैं काफी डस्ट है इसके अंदर ये देखें, ये इसका जो फ्यूज है ये बर्न हो गया हुआ है ये आप देख सकते हैं अब हम इसका जो फ्यूज है उसको हम उतार देंगे सोल्डिंग आयरन के साथ हम इस फ्यूज को निकाल लेंगे ये हमने इसका फ्यूज उतार लिया है आगे हमने शॉर्टेज चेक की है तो इसका जो थर्मिस्टर है वो भी खराब है उसको भी हमने निकाल लिया है ये देखें फ्यूज और थर्मिस्टर दोनों हमने निकाल लिए हैं इनकी जगह पे हमने नया फ्यूज और थर्मिस्टर लगा दिया है अब हम इस कार्ड को फिक्स कर देंगे देखे स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसके जो स्क्रू है वो हम बांध कर रहे हैं अब इसका जो वीजीए का कनेक्टर है वो भी हम लगा रहे हैं एलसीडी के साथ इसके बाद ये बैकलाइट के जो जैक हैं, ये हम लगा रहे हैं हमने इसको बंद कर लिया है अब हम इस एलसीडी को टेस्ट करेंगे ये देखें इसका डिस्प्ले आ गया है इसका मतलब है कि जो हमारी एल है वो ओके okay हो गई है इफ यू लाइक my वीडियो लाइक इट एंड सब्सक्राइब my चैनल थैंक यू